बनाओ भाई बनाओ, कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन अपनी बनाओ, दिए गए नंबर पे कॉल करेंगे। यहाँ पे आओ, मोहन मिश्रा मल्टीट्रेड प्राइवेट लिमिटेड गाजियाबाद से। भाई टायर, फ्रेम, टायर का भाई हब, हांडी, हमारा स्टेयरिंग, ऊपर क्रेन की तार, चैसी, और ये देखो दोस्तों यहाँ पे बकेट जिसमें कंक्रीट जाता है। तो भाई सारी जानकारी हम ऐसे ही नहीं देते। कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं मोहन मिश्रा मल्टीट्रेड प्राइवेट लिमिटेड दोस्तों गाजियाबाद पे। ये देखो लिफ्ट हॉपर मशीन भी बाबा बाबा तैयार है, वन बैग वाली मशीन भी यहाँ तैयार है। और ये देखो दोस्तों इंजन का फ्रेम, सबकी सब मशीनें यहाँ बनाई जाती हैं। कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन हो गई, लिफ्ट हॉपर मशीन हो गई दोस्तों। दिए गए नंबर कॉल करेंगे तो ये मशीन आप अपनी बनाएंगे। पूरे भारत में डिलीवरी सुविधा करा दी जाती है।